आज थंडरस्टॉर्म बहुत तेज है। आज किसी बिल्डिंग पर गिरूंगी। अगर लाइटनिंग गिर गई तो? फिर पेशेंट्स खतरे में पड़ जाएंगे। फिर पूरा सिस्टम बंद हो सकता है। कोई प्रोटेक्शन होना चाहिए। इतना टेंशन क्यों रे? लाइटनिंग आ रही है। करंट सेफली ग्राउंड में चला गया। वाह, सब सेफ है। हाँ बिल्कुल सेफ। करंट सेफली ग्राउंड में चला गया। वाह, सब सेफ है। हाँ बिल्कुल सेफ।